Subscribe now and press the bell icon, never missing new update। हेलो फ्रेंड्स, करंट टेक्निकल में आपका फिर से स्वागत है। हम आज आपको बताएंगे कि नदी से कैसे आसान मछलियां पकड़ी जा सकती है। तो आप देख ही रहे हैं कैसे पकड़ रहे हैं ये मछलियां। इनका तरीका आप भी आजमा कर देखिए और मछली को बहुत ही आसानी से पकड़ा जा सकता है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कैसे ये इसने शिकारी ने जाल फेंका है और मछलियां देखो कितनी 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 मछलियां इस जाल में फंस चुकी है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप देख लीजिए कितनी मछलियां फंस चुकी हैं। ये एक नदी से पकड़ रहे हैं मछली और आपको दिखा रहे हैं मछली पकड़ने का एक आसान सा तरीका और कैसे जाल को नदी में फेंकें और कैसे मछली पकड़ें। ये एंड तक वीडियो देखते रहना, आपको सारा समझ आ जाएगा कैसे मछली पकड़नी है और कैसे आप आसानी से मछली पकड़ सकते हैं। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं कैसे मछली कितनी आ गई है जाल में। मछलियाँ देखिए 5-6 आ गई मछलियाँ, जो कि एक बार में फेंका है जाल नदी में 5-6 आ गई मछलियाँ। तो अब दूसरी बार फेंकने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कैसे पकड़ा हुआ जाल और जाल नदी में फेंकेंगे आप। तो आप देखते रहना, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, आपको पता चल जाएगा। ये यहाँ पे लगता है इस बार भी बार खाली नहीं है, लगता है फिर आ गई हैं 1-2। और आपने ऐसे ही नदी में जाल फेंकते ही जाना है। आपकी मछलियाँ मछलियाँ से जाल भर जाएगा। और देखिए आप इस बार कितनी मछली आती है। तो दोस्तों, लगता है इस बार फंस चुकी है जाल में। तो देखिए कितनी मछलियाँ हैं, तो आप खुद ही देख लीजिए। तो गाइस, अब देखिए इस बार भी हाथ खाली नहीं है, इस बार भी पकड़ी। देखो कितनी सारी मछली